Hi, I am Sayed Rashid. You are watching Ahle Bait High School and Junior College YouTube channel. Welcome to my video to all students as well as viewers. Today we will going to learn physics and class, you can say 12th or intermediate second year. Isn't it? I-N-T-E-R, inter second year. So we will going to learn something like chapter number 9, and the name of the chapter is electromagnetic induction. So we already come across with two different parts related to the electromagnetic induction, like part number 1 and part number 2. This is part number 3. So in our electromagnetic induction, I gave you something basic knowledge related to electromagnetic induction in our part 1. Whereas our part 2 covers with 3 different questions, like I think one is problem and one is question. In part number 1 itself, I explain you one question, and this is part number 3, and in this part I may complete this chapter. So in this part we have some overviews and glimpse related to this chapter. So I am going to write few questions and answers in front of you, or else I will just write a rough work related to the question and answer. Once I have done with my lecture part, I will going to place that questions and answers on your screen. So let us begin. Question number 1, we have one term name as magnetic declination. So what is magnetic declination, it may ask you. So magnetic declination is nothing but magnetic declination at a place is defined as, it is the definition, okay, as the angle between magnetic meridian and geographical meridian at the place, it is denoted by D. All the student and viewers, aapko to pata hai hamara physics padh rahe hain 12th kaksha ka, yani 12th class ka, isko hum inter second year bhi kehte hai. तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा चैप्टर नंबर 9 चल रहा है, जिसको हम इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर का नाम है ये. तो पहला क्वेश्चन मैं यहाँ पे पढ़ाना चाहूँगा, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन किसे कहते हैं. देखिए मैग्नेटिक डिक्लिनेशन क्या है, एक प्लेस है जहाँ पे जो एंगल रहता है, यानी कि इट इज़ डिफाइंड एज एंगल बिटवीन मैग्नेटिक मेरिडियन एंड जियोग्राफिकल मेरिडियन. यानी कि समझिए कि हमारे अर्थ ये है, इसके अंदर अलग अलग आपको पता है लैटिट्यूड्स रहते, लॉन्गिट्यूड रहते, यानी कि अलग अलग चीज़ें रहते. तो यहाँ पे हमारे अर्थ के पास मैग्नेटिक फील्ड भी रहती. तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक मेरिडियन और जियो मेरिडियन के बीच का जो एंगल रहता है, उसको सपोज़ अगर मैं इसमें से एक पीस को निकाल लूँ और कंसिडर करूँ, एक इसमें से मैग्नेटिक मेरिडियन है और एक जियोग्राफिक मेरिडियन है, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल मुझे बन जाएगा उसको हम कहेंगे मैग्नेटिक डिक्लिनेशन, और इन्हें डिनोट होगा डी से. इजंट इट, होप यू अंडरस्टूड. नाउ वन मोर क्वेश्चन वी हैव विद अस, लाइक डिफाइन मैग्नेटिक इंक्लिनेशन और एंगल ऑफ डीप. वी हैव वन मोर थिंग वी हैव विद अस, लाइक मैग्नेटिक इंक्लिनेशन, इंक्लिनेशन, और दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एस एंगल ऑफ डीप, A-N-G-L-E, एंगल ऑफ डीप. सो द आंसर वी हैव सिंपल विथ अस, मैग्नेटिक इंक्लिनेशन और एंगल ऑफ डीप इज डिफाइंड एज द एंगल दैट इज मेड बाई द रिजल्टेंट अर्थ मैग्नेटिक फील्ड विथ रेफरेंस टू द हॉरिजॉन्टल एट एनी प्लेस, इट इज डिनोटेड बाई आई. सो हियर इट इज डिनोटेड बाई आई, दैट इज हियर ओनली इट इज फर्स्ट डिनोटेड बाई आई. एंड वॉट इज दिस, this is also an angle, and this angle is nothing but a resultant angle made by like earth's magnetic field with the horizontal of any place. jaisa ki bachcho ab ye magnetic inclination aur angle of deep use kehte hain, ye ek yani ke angle hai किसके बीच का, जो रिजल्टेंट अर्थ मैग्नेटिक फील्ड. अर्थ के अंदर बहुत सारे मैग्नेटिक फील्ड्स रहते हैं, जिसमें से एक रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड होता है अर्थ में, उसका हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनता है उसको हम एंगल ऑफ डीप या मैग्नेटिक इंक्लिनेशन कहते हैं. नाउ वी हैव सम मटेरियल्स मेटल्स विथ अस, लाइक क्लासीफाई द फॉलोइंग मेटल विथ रिगार्ड्स टू द मैग्नेटिज्म, मैग्नीशियम, कोबाल्ट, निकल, बिस्मथ, ऑक्सीजन एंड कॉपर. सो आई एम जस्ट राइटिंग here metals we have with us. Metals, it is given like manganese,
we have two different materials like magnesium and manganese. Next we have with us like cobalt, and other material it is given with us like nickel. It is also called as nickel also, pronunciation made different. Bismuth, and we have with us like oxygen, O-X-Y-G-E-N. Here oxygen is not metal, but it is a gas. And copper, C-O-P-P-E-R. So this 6 metals we need to classify with its magnetic material. If we speak about manganese is nothing but it is a paramagnetic substance, paramagnetic. And we speak about the cobalt, means cobalt is ferromagnetic, F-E-R-R-O, ferro. And what is paramagnet, what is ferromagnet, already I explained in my part 1, I think. This is also ferromagnet. And speaking to the bismuth is diamagnet. And we have oxygen with us, oxygen is paramagnet. And copper we have with us, it is also diamagnetic. So this is the 6 metals. In examination it may ask different questions also, like what is the iron, what is iron here, ferromagnetic. So I am writing here, 7th we can say iron, iron. Okay, and iron is nothing but it is an ferromagnetic. देखिए all the student and viewers, आपको कुछ metals के नाम दिए जा रहे हैं, इसमें बताया जा रहा है कि characterize कीजिए कि ये कौन से magnetism है. तो magnetism हमारे पास 3 type का है, जैसा आपको पता है, एक ferromagnet होता है, एक diamagnet होता है और एक paramagnet होता है. diamagnet जिसके अंदर magnetic field बहुत ही कम होती है या फिर negligible के बराबर होती है, वेरस पैरामैग्नेट जिसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है माइल्ड या फिर मॉडरेट मीडियम रहती है, फेरोमैग्नेट जिसके अंदर मैग्नेटिक अट्रैक्शन पावर बहुत ज़्यादा होता है, यानी जल्दी से वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट भी हो जाएगा और उन्हें जल्दी से मैग्नेटाइज भी हो जाएगा अगर उसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कुछ देर के लिए रखेंगे तो. तो ये 3 टाइप वैसे तो हम पार्ट नंबर 1 में भी गो थ्रू हो चुके हैं. नेक्स्ट है और एक आंसर है हमारे पास मैग्नेटिक फ्लक्स. मैग्नेटिक फ्लक्स एक ऐसी चीज़ है, आप ये मैं समझता हूँ डिफरेंट चैप्टर्स में मैग्नेटिक फ्लक्स बार बार सुन रहे थे. यहाँ पे एक छोटी सी ग्लिम्स डाल लेंगे, मैग्नेटिक फ्लक्स किसे कहते हैं. मैग्नेटिक फ्लक्स इज द मेजरमेंट ऑफ टोटल मैग्नेटिक फील्ड विच पासेस थ्रू अ गिवन एरिया. इट इज डिनोटेड बाई फाइ बी एंड एक्सप्रेस एस. इट इज डिनोटेड बाई phi b and it can be expressed as, we can say like phi b is equals to ba cos theta. So this is we have with us, where we can say like b is magnetic field, a is area of surface, theta is the angle between field and area of the surface, and this magnetic flux is usually scalar in quantity. So you need to remember magnetic flux is scalar. So what is vector, what is scalar, you know already this, and it has some units with us, different units. Magnetic flux CGS unit we have with us like CGS. CGS unit of magnetic flux is nothing but Maxwell, and whereas SI unit, that is system of international unit, is nothing but we have with us Weber or W-E-B-E-R. Weber or it may be like Tesla per meter square. So like this we have a magnetic flux related thing. Now we have few different laws with us like Lenz law, Faraday's law, Eads current. This is very important topics. First I explain, then I will place. As of now, I want to place these few topics on your screen. The topics is nothing but what is magnetic declination, magnetic flux, magnetic induction, inclination and dip. And these 3-4 topics you can see on your screen. Hope you have seen these 3-4 topics on your screen. Make sure that you need to copy, understand and remember. Now speaking to about Faraday's law of magnetic induction. Faraday's law of electromagnetic induction states that the magnitude of induced EMF in a circuit is equal to the rate of change of magnetic flux through the circuit with time. यहाँ पे होता क्या बोलते हैं, फैराडेस का लॉ क्या कहता है कि जो इंड्यूस EMF, जो करंट बनता है इंड्यूस EMF, उसका जो रेट ऑफ चेंज रहता है वो इक्वल रहता है. किसके इक्वल रहता है, मैग्नेटिक फ्लक्स थ्रू द सर्किट विथ टाइम, यानी टाइम से जैसा उन्हें मैग्नेटिक फ्लक्स जाता है. यानी फैराडेस के मुताबिक जो हमारा इंड्यूस EMF है, एप्सिलॉन कहते हैं इसको, कुछ ई जैसा सिंबल होता है, ये होता है आपको माइनस डी फाई बी
बाई डी टी, इजेंट इट सिंपल। सो ये फैराडेस का लॉ कहता है। नेक्स्ट है हमारे पास लेंस लॉ। लेंस लॉ स्टेट दैट द पोलारिटी ऑफ इंड्यूस्ड ईएमएफ, जो इंड्यूस ईएमएफ की जो पोलारिटी है, नॉर्थ या साउथ बोलते हैं हम, इन क्लोज लूप इज सच एज इट्स टेंड टू प्रोड्यूस अ करंट विच अपोजेज द चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स थ्रू प्रोड्यूस इट। यहाँ पे जो पोलारिटी होती है, जो उसकी क्लोज सर्क्यूट की, जैसा कि क्लोज सर्क्यूट है उसके अंदर हमारे पास करंट फ्लो हो रहा यहाँ से करंट जाना चाह रहा, मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता, ये जो करंट होता है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है उसको अपोज करने की चाह रहा, ये लेंस लॉ कहते हैं। नेक्स्ट है ईट्स करंट। ईट्स करंट किसको बोलते हैं? ईट्स करंट्स आर दी इंड्यूस करंट प्रोड्यूस इन ए कंडक्टर व्हेन इट इज प्लेस इन अ कंटिन्यूस चेंज मैग्नेटिक फील्ड। दिस करंट रिजेंबल्स ईट्स और वायरल पोल्स इन द फ्लूइड। देर आर ऑल्सो नोन एज टोकोल करेंट्स। देर आर ऑल्सो नोन एज फोकेल्ट करंट। यहाँ पे होता क्या है, ईड्स जो करंट होता है, अगर हम कोई चीज़ है इंड्यूस ईएमएफ है जो प्रोड्यूस हो रहा कंडक्टर के अंदर, अगर वो पास हो रहा किसके अंदर से, जो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होते रह रही, कभी बढ़ के रह रही कभी कम रह रही, कभी बढ़ के रह रही कभी कम रह रही, तो करंट क्या होता, रिजेंबलेंस यानी करंट भी बढ़ता कम होता, तो इसको ईड्स करंट कहते हैं। ईट्स करंट के और दूसरे भी नामा है, जैसा कि यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, एक है WHIRL वायर, या वी हैव लाइक वायर पोल्स, एक इसका ये भी नाम हो सकता, और एक इसका नाम होता FOUCALT फोकल्स करंट, तो इसके दो और नाम होते, और एक इसका नाम होता जो रिजेंबलेंस हो रहा वो ईट्स करंट। ईट्स एक्चुअली नाम ही दिया गया है उनके नाम पे जिन्होंने इसको इन्वेंट किया है। सो ये नेक्स्ट है डिफाइन इंडक्टेंस आई थिंक ऑलरेडी वी हैव डन, बट वन मोर टाइम आई एम स्पीकिंग। इंडक्टेंस मे बी डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ फ्लक्स लिंकिंग टू करंट। मैथमेटिकली इट कैन बी एक्सप्रेस एज L इज इक्वल्स टू टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड बाई करंट। यहाँ पे जो इंडक्टेंट है उसका एक सिंपल फार्मूला बन के आएगा आपको, ठीक है, और वो इंडक्टेंस का फार्मूला क्या होगा, L इज इक्वल्स टू लाइक टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक, यानी कि हम बोलते हैं N∅B बोलते हैं, टोटल मैग्नेटिक फ्लक्स N∅B, क्योंकि जो मैग्नेटिक फ्लक्स रहता है वो N टर्न्स का रह सकता बाई करंट, जो नॉर्मल करंट है उसको हम कहते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा, इसका क्वेश्चन इंडक्टेंस का हो गया, ये हो गया हमारा इंडक्टेंस। सो वी हैव वन मोर क्वेश्चन, वॉट डू यू अंडरस्टैंड बाई सेल्फ इंडक्टेंस। इट मे आस्क यू वॉट इज सेल्फ इंडक्टेंस। सेल्फ इंडक्टेंस ऑफ ए कॉइल इज न्यूमेरिकली इक्वल टू द मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक विद कॉइल व्हेन अ यूनिट करंट फ्लोस थ्रू इट। मैथमेटिकली इट कैन बी एक्सप्रेस एज L इज इक्वल्स टू N∅B। सो हियर सेल्फ इंडक्टेंस ऑल्सो द समथिंग सेम एज लाइक इंडक्टेंस। सो दिस इज आवर few questions. So this questions as well as I have one more thing like define self induction and mutual induction. This is one of the important question. I am placing that question also on your screen. So first of all see the questions and answer from your screen. Hope you have saw these questions and answers from your screen. Make sure if you want to give the responsibilities and roles related to this chapter like electromagnetic induction, you need to go through with this small answer questions and answers. That's enough for you for your knowledge point of view of electromagnetic induction as well as examination point of view. Jaisa ki tamam bachcho aap को पता है कि इस सेशन में मैंने छोटे छोटे शॉर्ट आंसर्स किया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को लेके। ये क्वेश्चन और आंसर दोनों ही आपको लिखना है, समझना है, याद करना है, और अगर आपने ये किया तो समझिए कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है उसका एक बड़ी जिम्मेदारी निभाए आप ये चैप्टर को लेके, क्योंकि ये टॉपिक्स ही मेनली रहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में, और साथ ही साथ आपको हायर लेवल एजुकेशन में भी ये चीज़ काम आएगी, वर्क करेगी। सो वी विल गोइंग टू कंटिन्यू आवर नेक्स्ट चैप्टर नेम एज अल्टरनेट करंट इन आवर नेक्स्ट सेशन। सो एज ऑफ नाउ
I am completing this part number 3 of electromagnetic induction. I am Sayed Rashid. You are watching Ahle Bait High School and Junior College YouTube channel. Take care. Have a great time. Practice more than one time. Thank you.